الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى أصحابه الذين أدركوا صحبة النبي مع الإيمان وماتوا على الإيمان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم توبوا إلى الله توبة نصوحا صلوات پڑھ لیجئے گا بلند آواز سے انتہائی اختصار کے ساتھ اور انتہائی سادہ انداز میں لہجے میں آپ سے جو ہے وہ توبہ کے متعلق بالکل مختصر گفتگو کروں گا کچھ کام ایسے ہیں تاکہ ہمارا ذہن بن جائے کہ جو ہماری گفتگو ہونی ہے کچھ کام ایسے ہیں جن کا توبہ سے پہلے ہونا ضروری ہوتا ہے اور کچھ کام ایسے ہیں جن کا توبہ کے بعد جو ہے ان پر عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے اور کچھ امور جو ہیں کہ وہ ہمیں توبہ کے متعلق بیان کرنے گے کہ یہ توبہ ہمارے لیے کس طرح کی ہو سکتی ہے۔ میرے محترم، توبہ جو ہے دو حوالے سے اس کی عنوان سے علماء بحث کرتے ہیں۔ ایک لغوی معنی کے حوالے سے، بالکل آسان سی بات ہے ہمارے، بلکہ یہ تو لفظ ایسا ہے ظاہراً کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کے ذہن میں توبہ لفظ آئے اور فوراً پتہ نہ چلے کہ میں نے کیا کرنا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی علماء اعلام نے توبہ کے اصطلاحی معنی بھی بیان کیے ہیں اور لغوی معنی بھی بیان کیے ہیں۔ اصطلاحی معنی کی ایک حد تک تفصیل جو ہے میرے برادر محترم جو ہے وہ یہاں بیان کر چکے ہیں، میں صرف اس کو مختصر جو ہے وہ ٹچ دوں گا۔ لغوی معنی کے حوالے سے علماء اعلام نے تین معنی جو ہیں وہ مفردات راغب وغیرہ لکھے ہیں، میں بالکل اختصار کے ساتھ۔ سب سے پہلا کام تو یہ ہے اقرار بے انجام کار، میں جو کام کر رہا تھا اس کے اختتام کا میں اقرار کر لوں، یعنی توبہ سے مراد کیا ہے کہ آج تک میں جھوٹ بول رہا تھا، آج میں توبہ کے اختتام کا، اس جھوٹ کے اختتام کا جب میں اعلان کرتا ہوں تو لغت میں اس کو ہم توبہ کہتے ہیں۔ دوسری توبہ کا لغوی معنی جو علماء نے کیا ہے لغت میں، اقرار کرنا اپنے غلط کام کا، یعنی وہاں تھا رک جانا، آ کے ٹھہر جانا ایک مقام پہ کہ آج کے بعد میں یہ غلط کام نہیں کروں گا، آج کے بعد مجھ سے یہ مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن یہاں دوسرا معنی یہ ہوگا کہ نہیں، میں جو بدی کر رہا تھا آج میں اس کا اعتراف بھی کرتا ہوں، آج میں اس کا اقرار بھی کرتا ہوں، اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ میں کبھی بھی یہ غلط کام جو ہے وہ انجام نہ دوں۔ اور تیسرا معنی جو کامل ترین معنی ہے وہ ہے مکمل طور پر کسی عمل کا ترک کرنا۔ یقیناً برے عمل کو ہم جب ترک کریں گے تو وہ ہمارے لیے توبہ کہلائے گی، چونکہ ہم لغوی معنی کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں، تو مکمل طور پر کسی کام کو چھوڑ دینا وہ بھی توبہ کہلاتا ہے، کسی کام کے انجام تک پہنچانے یعنی پہنچانا، کہنا جی آج کے بعد میں تو اس کو انجام نہیں دوں گا، یہ بھی توبہ کہلاتا ہے۔ اپنی بدی کا جب اقرار کر لیتا ہے انسان اپنے دل کے اندر تو لغتاً اس کو بھی توبہ کہتے ہیں۔ التوبہ تو ترک الذنب علی اجمل الوجوہ، اجمل وجوہ میں آپ جو ہے بہترین طریقے سے جو آپ توبہ کریں گے، بہترین طریقہ انشاءاللہ میں اپنی بعد والی گفتگو میں اس کی طرف جو ہے وہ مختصراً اشارہ بھی کروں گا۔ تو گویا لغوی معنی ہم نے جب دیکھا ہے تو یہ تقریباً یہ وہی معنی ہے جو پہلے سے ہمارے ذہن میں موجود ہے، ٹھیک ہے یہ اصطلاحی لفظ موجود نہیں تھے کہ اختتام کار تک میں پہنچ کے تو پھر توبہ کر رہا ہوں، نہیں، ہمارے ذہن میں خاکہ موجود تھا توبہ کا۔ علماء نے اصطلاحی تعریفیں بھی اس کی ہیں، 11-12 تعریفیں، میں دو تین لفظ چونکہ میں پہلے گزارش کر چکا ہوں کہ اکثر کا اشارہ میرے برادر محترم نے اپنی آخری گفتگو میں فرمایا ہے، ان میں سب سے پہلے گناہ کا قباحت کی وجہ سے ترک کرنا، گناہ میں کیوں چھوڑ رہا ہوں، چونکہ برا ہے، برا ہونے کی وجہ سے گناہ کا ترک کرنا، ایک تو یہ نا گناہ کا ترک کر دینا یہ بھی توبہ ہے، لیکن یہ لغتاً توبہ ہے، اصطلاحاً توبہ اس کو کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں یہ کام برا ہے، اس کو برائی کی وجہ سے میں اس کو ترک کر رہا ہوں۔ ترک و ذنب بے کبھی،
कुब को मद्दनज़र रखते हुए, उसकी बुराई को मद्दनज़र रखते हुए, उसकी ख़राबी को मद्दनज़र रखते हुए मैं अगर तौबा कर रहा हूँ, गुनाह को छोड़ रहा हूँ, तो गोया ये इस्तलाहन मैं समझ रहा हूँ कि ये मेरी तौबा हो रही है। इसी तरीके से गुज़श्ता आमाल पर पशेमानी, जिस तरह नदम के हवाले से इन्होंने तफसीली गुफ्तगू की है कि जब तक नदामत नहीं आएगी मैं गुज़श्ता गुनाहों पर पशेमान नहीं होऊंगा, मैं इन चीज़ों के मुतल्लिक जो है वो इज़हार अफसोस नहीं करूँगा, तो गोया मैं नहीं हूँ, मैंने किसी किस्म की तौबा भी नहीं की है। तौबा मेरी तब होगी, इस्तग़फ़ार मेरी तब कबूल होगी जब मैं इस सिलसिले में यकीनन नादिम होऊंगा। तीसरी तारीफ जो इस तरह की गई है, गुनाह की तरफ अलअज़मतो अला तिलकल मुआविदा, गुनाह की तरफ ना लौटने का कष्ट करना कि मैंने गुनाह तो कर लिया था, अब मैं तौबा भी कर रहा हूँ, लेकिन तौबा मेरी होगी कब, जब मैंने इरादा कर लिया है, जब मैंने कष्ट कर लिया है, जब मैंने अपने आप को मुहकम और पुख्ता बना लिया है कि अब मैं ये काम अंजाम नहीं दूंगा। ठीक है, मैंने गुनाह से तौबा की है, बिरादर ने बड़ी खूबसूरत मिसाल भी यहाँ पेश की थी, बेहतरीन अंदाज में मैंने तौबा कर ली है, लेकिन तौबा मेरी कब होगी, जब मैं ये इरादा करूँगा कि अब मैंने गुनाह की तरफ नहीं लौटना। अगर मैं गुनाह की तरफ लौटता हूँ तो तौबा नहीं है, ये तो अल्लाह से मजाक है, ये तो रसूल से मजाक है, ये तो अपने मासूमीन अलैहिस्सलाम से मजाक है। नहीं, हकीकत में हमारी तौबा उस वक्त होगी जब हम ये सोचेंगे कि नहीं, हमने गुनाहों की तरफ नहीं लौटना और किसी सूरत में भी गुनाह जो है वो हमने अंजाम नहीं देने। तो जब हमारे पास ये सूरत हाल हो गई तो गोया हमारे जहन में खाका आ गया है कि तौबा होती वो है कि जिसमें आपका कष्ट हो, जिसमें आपका इरादा हो, पता हो कि ये काम बुरा था, मैं गलत काम अंजाम दे रहा था, तो मैं आज चाहता हूँ कि उसके लिए तौबा करूँ। तो जब वो तौबा का इरादा करेगा और फिर उस पर पुख्ता तरीके पर रह जाएगा इंशाल्लाह, वो जो मैं गुफ्तगू करूँगा थोड़ी देर ठहर के, कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो तौबा से पहले होना ज़रूरी है, 5-6 चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका तौबा के बाद होना ज़रूरी है, तो उस ज़मन में यहाँ वहाँ भी थोड़ी सी गुफ्तगू होगी कि जब तक आप इरादा नहीं करेंगे और फिर ना लौटने का अज़्म नहीं रखते होंगे, गोया आपने कोई तौबा नहीं की है, आप सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और रसूल से मजाक कर रहे हैं। तो गोया आज इस महफिल में, इस नूरानी महफिल में हमें एक मौका मिल गया है, हमें एक चांस हमारे लिए पैदा हो गया है, और वो चांस किस तरह है कि आज इस मौजू पे गुफ्तगू हो रही है, अब बैठ के हम इरादा करें, इसी वक्त बैठ के हम इरादा करें कि हमसे जो गलतियां हुई हैं, हमसे जो खामियां हुई हैं, हमसे जो इश्तबाहात हुए हैं, अगर हमने माह मुबारक में भी मसलन नहीं हो सका, हमें तौफीक नहीं हो सकी या मुयसर नहीं आ सका है, तो आज इस नूरानी मदरसे की इस नूरानी महफिल में हमें एक मौका मुयसर आ रहा है, हम अपने दिल में इरादा करें कि हम जो है अपने गुनाहों को हम तर्क कर रहे हैं। अब यहाँ तौबा के हवाले से गुनाहों को तर्क करना है, माफ़ी के हवाले से, लेकिन एक छोटी सी गुजारिश मैं मामूलन मैं किया करता हूँ और मैं यहाँ भी ज़रूर करूँगा। देखें, कुछ गलतियाँ, कुछ खामियाँ, कुछ गुनाह ऐसे होते हैं कि जो मेरे लिए जो है वो उस वक़्त तक माफ़ नहीं हो सकते जब तक मैं जिसके साथ मैंने ज़्यादती की है, जिसके साथ मैंने जुल्म किया है, यानी हकूकुल इबाद जिनका ताल्लुक है, जब तक मैं उन्हें माफ़ नहीं करूँगा, किसी सूरत में भी उनसे माफ़ी नहीं मांगूंगा, कभी भी माफ़ नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि मैंने जब कह दिया अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूब इलैह, या मैंने तौबत-उन-नसीह का देखा और कहा या अल्लाह मुझे तौबत-उन-नसीह नसीब फरमा, नहीं, वो तौबत-उन-नसीह जो है वो यकीनन मिलेगी, फलां होगा, लेकिन वो अगर आपकी थोड़ी सी कोताही रह गई है हकूकुल्लाह के हवाले से, कोई थोड़े से मसाइल इस तरह के हैं, लेकिन अगर मैंने किसी का माल खाया है, मैंने किसी पर जुल्म किया है, मैंने किसी को अजियत दी है, मैंने किसी की तोहीन की है, मैंने किसी के ख़िलाफ़ इस तरह की गुफ्तगू की है, तो इसका मतलब यह है कि जब तक मैं तोहीन जिसकी मैं कर चुका हूँ उससे माफ़ी नहीं मांगूँगा तो मुझे तौबा नहीं मिलेगी। तो आज जो मेरी ख्वाहिश है, मेरी गुजारिश है यहाँ इस मौके पर, सिर्फ इतनी गुजारिश है कि आज हम यहाँ बैठे हैं, जितने लोग हमारे रिश्तेदार, हमारे अजीज़ अकारिब, हमारे हमसाए, हमारे मिलने वाले, हमारे चाहने वाले, हमारे दोस्त, अगर वो इस दुनिया से जा चुके हैं और हमारी गर्दन पर उनका हक मौजूद है, हम उन्होंने हमसे ज़्यादतियाँ की थी, उन्होंने हमें तकलीफ़ भी दी थी, उन्होंने हम पे जुल्म भी किया था, अगर मुमकिन हो तो आज इस नूरानी महफिल में हम कहें जो जा चुके हैं हम उनको माफ़ करते हैं। अगर ऐसा हम करेंगे तो यकीनन ये उनके लिए एक बहुत बड़ा हदिया होगा, ये उनके लिए एक बहुत बड़ा तोहफा होगा। एक दुरूद भेज लीजिएगा बुलंद आवाज़ से। बहरहाल तौबा के हवाले से पहली हमारी कोशिश क्या होनी चाहिए, पहली हमें क्या काम करना चाहिए। मासूम फरमाते हैं तर्क ज़म्ब अहवन मिन तलब तौबा, तर्क ज़म्ब करना, गुनाह का छोड़ देना, ये तो आसान है तौबा तलब करने से। हो सकता है मुझे तौबा का मौका ही ना मिले, हम में से कितने अफराद बैठे हैं, हम सब माह मुबारक भी आया है, इतने मौके भी आए हैं, इतनी चीज़ें भी आई हैं, हो सकता है हम अपने गुनाह माफ़ ही ना करा सके हो,
हमने गलतियां की हैं, लेकिन मासूम फरमाते हैं अगर गुनाह को छोड़ दोगे, ये गुनाह का छोड़ना आसान है बनिस्बत इसके कि आप कहें चले गलती तो हो जाएगी बाद में माफी मांग लूंगा, गलती तो हो जाएगी बाद में तौबा कर लूंगा, हो सकता है तुझे मौका ना मिले। गुनाह का तर्क करना आसान है। मसलन मैं इस वक्त खड़ा हूं, झूठ नहीं बोल रहा, गुनाह मुझसे तर्क हो रहा है। मैं इस वक्त खड़ा हूं, किसी पे जुल्म नहीं कर रहा, तो गुनाह मुझसे तर्क हो रहा है। तो गुनाह का तर्क होना आसान है। मैं हालांकि अपना काम अंजाम दे रहा हूं, ऑटोमेटिक खुद ब खुद जो है वो गुनाह भी मुझसे तर्क हो रहे हैं, झूठ भी मैं नहीं बोल रहा, गलत काम भी नहीं कर रहा, किसी पर जुल्म भी नहीं कर रहा, किसी की गइबत भी नहीं कर रहा, किसी के खिलाफ कोई इस तरह की बात भी नहीं कर रहा। तो मासूम भी यही फरमाते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि अपने आप को महफूज रखें इस बात से कि हो सकता है कल मौका ना मिले, हो सकता है कल हमारे लिए कुछ तरह का सिलसिला पैदा ना हो, तो आपको चाहिए कि आप बेहतरीन तरीका यह है कि गुनाह छोड़ने का जो है उस पर अमल करना शुरू करें। अगर आज हम मैं ज़्यादा झूठ बोलता था तो कोशिश करूं जी आज से मैं कुछ गुनाह झूठ जो है कम करना शुरू कर दूंगा। अगर मैं तर्क करता जाऊँगा, एक तो गुनाह छूट रहा है वो तो बहुत बड़ी बात है, और दूसरा यह है कि हो सकता है कल मुझे मौका ना मिले, हो सकता है कल मेरे लिए इस तरह का चांस पैदा ना हो। अगरचे रिवायात में उस हवाले से भी बड़ी तफसीली गुफ्तगू मौजूद है, चूँकि वक्त इस तरह का है कि उसमें हर पहलू पर जो है वो गुफ्तगू नहीं की जा सकती। रिवायात में है कि तौबा किस वक्त तक मांगनी चाहिए, मासूम के पास जाते हैं जाके सवाल करते हैं आका मैं तौबा करना चाहता हूँ, उसके लिए कितना वक्त ज़रूरी है, कब मैं तौबा कर लूँ, अब तो मैं ज़िंदा हूँ, मरने से कितना अरसा पहले अगर मैं तौबा कर लूँ तो जो है वो मेरी तौबा काबिल कबूल हो जाएगी। मासूम ने फरमाया एक साल पहले, अपनी वफात के एक साल पहले अगर तू तौबा कर लेता है तो तेरी तौबा काबिल कबूल है, एक साल पहले। तो अब इंशाल्लाह खुदावंद मुताल हम सबको लंबी उम्र देगा, बड़ी ज़िंदगी देगा, पता नहीं हमारे पास एक साल है या नहीं है, लिहाजा हमें चाहिए कि इससे इस्तफादा करते हुए कम अज़ कम तौबा करें। फिर खुद मासूम ने फरमाया एक साल तो बहुत ज़्यादा है, एक महीना पहले, अपनी वफात के एक महीना पहले भी अगर तू तौबा करेगा तेरी तौबा काबिल कबूल होगी, तेरी तौबा जो है वो कबूल कर ली जाएगी, तुझे तौबा जो है वो नसीब हो जाएगी। फिर फरमाया नहीं, एक महीना तो बहुत ज़्यादा है, एक हफ्ता पहले। फिर फरमाया हफ्ता भी ज़्यादा है, एक दिन पहले। फिर फरमाया एक दिन भी ज़्यादा है, एक घंटा पहले, एक सात पहले अगर तू तौबा कर लेगा। आखिर में फरमाया एक सात भी बहुत ज़्यादा है, तुम्हारा सांस अभी गले से बाहर नहीं निकला, यहाँ गर्दन तक पहुँचा है, तुझे अगर तौबा का मौका मिलता है, तू तौबा कर लेता है तो अल्लाह तेरी तौबा कबूल कर लेगा। तो हमारे लिए कितनी बड़ी नेमत की बात है, कितनी बड़ी फ़ख्र की बात है, कितनी बड़ी अजमत की बात है कि खुदावंद मुताल ने हमें अभी कम अज़ कम इस वक्त तो हमारे पास ये मौका मैसर है, इस वक्त तो हमारा सांस चल रहा है, सांस ख़त्म नहीं हुआ, तो इस वक्त लिहाजा हमें चाहिए कि किसी भी मौके को अपने हाथों से न जाने दें। अपने गुनाहों के हवाले से, अपने खसूसन उन लोगों को जो इस दुनिया से जा चुके हैं, अगर उनके साथ उन्होंने हमसे ज़्यादती की थी तब भी कोशिश करें उनको माफ़ करने की, और ख़ुद भी कोशिश करें कि अपने आप गुनाहों को जो है वो ख़त्म करें। इसी तरह फरमाया कि नंबर एक तो यह है कि तर्क कर दे गुनाह को, ये आपके लिए आसानी होगी, गुनाह का आप जब छोड़ देंगे तो ये तौबा से ज़्यादा आसान होगा। बिलफर्ज अगर गुनाह हो जाता है तो सूरह निसा की आयत है यतूबून मिन करीबन, चाहो जल्दी जल्दी तौबा करो, जो ही आपसे गलती हुई है, जो ही आपसे खामी हुई है, जो ही आपसे किसी किस्म का कोई मसला हुआ है, आप ये ना इंतज़ार करें कि बहुत वक्त है मैं बाद में कर लूँगा, गलती हुई है, और जब एहसास गलती हो जाएगा, जब नदामत हो जाएगी गलती पर, जब पशेमानी हो जाएगी, तो उस वक्त इंसान तौबा की तरफ जाएगा। तो गोया पहली सूरत तो यह है कि तौबा की तरफ मुझे जाना ना पड़े, मैं गुनाह छोड़ता जाऊँ ताकि तौबा की नौबत ना आए। दूसरा यह है कि अगर मैं कर बैठता हूँ गुनाह, मुझसे गलतियाँ हो जाती हैं, खामियाँ हो जाती हैं, इंसान हूँ, गलती का पुतला हूँ, बहुत सारे अमूर इस तरह के हो जाते हैं, बाज़ औक़ात लाशौरी तौर पर मुझसे इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन जूँ ही मुझे पता चले कि ये काम मैंने गलत किया है, जूँ ही मुझे पता चले कि मैंने फ़लाँ की तोहिन की है, जूँ ही मुझे पता चले कि मैंने गइबत की है, मैंने अच्छा काम नहीं किया है, फ़ौरन मैं कोशिश करूँ उससे माज़रत भी करूँ, फ़ौरन जो है वो तौबा की तरफ जाऊँ। फिर फरमाया कि ला तकद्दम ज़म वला तौखर तौबा, ज़म्ब को पहले, गुनाह पहले मुकदम ना रखो, ऐसा ना हो कि पहले गुनाह करो फिर तौबा करनी पड़े, ये नौबत ही ना आए। वही तकरीबन पहले वाली बात कि आप मौका ही ना आने दें, तर्क के ज़म्ब करें। यहाँ फरमाया कभी आप गुनाह को मुकदम ना करें, वलकिन कद्दम तौबा वाखर ज़म्ब, हाँ तौबा आपकी हमेशा रहनी चाहिए, तौबा आपके साथ हमेशा रहेगी, तौबा को मुकदम रखेंगे तो फिर आपका जो है वो तमाम सिलसिला वो भी पूरा होता जाएगा, किसी किसी किस्म के हवाले से आपको परेशानी नहीं होगी। मन इरतकब सैया फअज्जल महवाहा।
बेतौबा, जो आदमी गुनाह कर बैठता है उसे भी चाहिए कि फौरन वो जल्दी जल्दी जो है उसको मिटाए। तो इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा रिवायात हैं, तो चंद एक जिसका खुलासा हमारे जहन में ये आ गया कि पहली तो सूरत यह है कि हम कोशिश करें कि हमें तौबा तक जाना ना पड़े, तौबा तक मसला हमारा ना पहुँचे, तौबा तक सिलसिला ना जाए, हम खुद ब खुद कोशिश करें अपने आप में इस हद तक रहें कि गुनाह अगर होता है तो फौरन तौबा कर लें या तौबा का मौका ही ना आने दें। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं